दोस्तों ये है स्वराज का 744 ट्रैक्टर 4x4 है, 5 स्टार के अंदर, रिवर्स पीटीओ इसके अंदर, 3 सिलेंडर 48 हॉर्स पावर का इंजन है इसका। और 4x4 देख सकते हैं कितना शानदार लुक दिख रही है ट्रैक्टर की 744 की। और यहाँ पर आपको इसके फंक्शंस दिखा देते हैं। और आप लुक देख सकते हैं ट्रैक्टर की, बहुत ही ज़बरदस्त लुक है। स्वराज 744 4x4 वेरिएंट है, बहुत ही ज़बरदस्त दिख रहा है। 3 सिलेंडर इनलाइन पंप के साथ है दोस्तों। यहाँ पे ऑयल वाला एयर क्लीनर है। और दोस्तों ट्रैक्टर की अगर सीसी की बात की जाए इंजन की, तो दोस्तों 3136 सीसी का इसके अंदर आपको इंजन मिलेगा। वाटर कूल्ड इंजन है दोस्तों। और सिंगल या डुअल क्लच आप दोनों में ले सकते हैं इसको। और जो ट्रैक्टर का ओवरऑल सस्पेंशन है काफ़ी हैवी है। वो तो स्वराज का जो शुरू से ही स्वराज अपने नाम से फेमस रहा दोस्तों। और लोगों की डिमांड के ऊपर स्वराज कंपनी ने जो 4x4 वेरिएंट निकाला है, क्योंकि एक समय ये ट्रैक्टर इतना फेमस रहा है, आज भी लोगों के दिलों पर राज करता है 744। और बहुत ही डिमांडेबल ट्रैक्टर है ये। और इसकी जो सिंपल लुक है वो तो व्यक्ति को पसंद आती ही है। तो ये 4x4 वेरिएंट भी काफ़ी चलन में है दोस्तों। अभी अभी जैसे ज़्यादा दिन नहीं हुए हैं इसको लॉन्च किए हुए, तो अभी इसका जो चलन है वो बढ़ रहा है। अगर पीटीओ एचपी की बात की जाए तो दोस्तों 41 एचपी की इसमें पीटीओ पावर आपको मिलेगी। और बैक की तरफ आपको टूल मिलेगा, ऊपर की तरफ ड्यूअल वाल्व आपको मिलेंगी जो प्रेशर के लिए होती है दोस्तों। डिस्ट्रीब्यूटर बोलते हैं जिन्हें, डंपर वगैरह उठाने के लिए ड्यूअल आपको मिल रही हैं। कोई भी आप इस पर काम कर सकते हैं दोस्तों। और काफ़ी हैवी सिस्टम दिया गया है, जो कि पीछे की तरफ अगर लिफ्टें देखें तो लिफ्टों का भी काफ़ी अच्छा सिस्टम दिया हुआ है। और वही स्वराज वाली अपनी पुरानी पहचान, पुरानी लुक दोस्तों, बहुत ही शानदार। 8+2 गियर के साथ, 8 फॉरवर्ड और 2 रिवर्स गियर के साथ दोस्तों, हाई लो में। और 4x4 वेरिएंट तो बहुत ही ज़बरदस्त है इस ट्रैक्टर का। नीचे अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात की जाए बहुत अच्छी है दोस्तों। यहाँ पर ये नीचे आप शाफ्ट देख सकते हैं, फ्रंट से पीछे से आगे की तरफ गई हुई है 4x4 के लिए, सेफ्टी के साथ गई है। और उसके बाद दोस्तों ट्रैक्टर में बीच में स्पेस बहुत अच्छा दे रखा है, दूर से ही बीच में खाली स्पेस दिखता दोस्तों। भीड़ की यहाँ पर आपको कोई भी चिंता नहीं है। और बाकी ओवरऑल ट्रैक्टर बहुत ही शानदार लगा दोस्तों। आपको कैसा लगा आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। और इस ट्रैक्टर का दोस्तों मैं आपको कुछ और जानकारी दे दूं, इसमें 88 एच की आपको बैटरी मिलेगी। दोस्तों यहाँ पर स्टीयरिंग की बात की जाए तो आप इसे मैनुअल स्टीयरिंग में भी ले सकते हैं, और जो कि आजकल मैनुअल स्टीयरिंग कोई लेता नहीं है। यहाँ पर अगर लिफ्टों के कंट्रोल की बात की जाए तो वही पुराने स्वराज वाले लिफ्टों के कंट्रोल शानदार खुली सीट के साथ आपको मिलेंगे, हाई लो। और ये गियर चेंज करने के लिए आपको सेंटर शिफ्टिंग मिल रही है दोस्तों इस ट्रैक्टर के अंदर, जो कि 7,40,000 रुपये के आसपास आपको 4x4 वेरिएंट मैंने बताया है। और दोस्तों थोड़ा सा इसको फ्रंट से देखते हैं तो यहाँ पर स्वराज 744 का वही पुरानी ब्रांडिंग। और यहाँ पर ऊपर चढ़ने के लिए दोस्तों अगर बात की जाए तो जैसे हम ऊपर चढ़ते हैं तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इसमें यहाँ पर पीटीओ के लिए लीवर और जो कि हैंड क्लच दी गई है पीटीओ चेंज करने के लिए दोस्तों। और यहाँ पर आपको मैं सीटिंग के लिए दिखा दूँ, सीट काफ़ी खुली है, आराम से आप बैठ सकते हैं इस पर। ऊपर बैठने के बाद दोस्तों यहाँ पर स्टीयरिंग के साथ और जो इसका मीटर है दोस्तों, बहुत ही एक अच्छी फीलिंग आती है इस ट्रैक्टर के ऊपर बैठने के बाद। सारे कंट्रोल्स के आपको यहाँ पर मीटर मिलने वाले हैं। रिवर्स के साथ दोस्तों आपको यहाँ पर 3-4 गियर मिलते हैं दोस्तों। और ये हैंड क्लच मैंने आपको बताया पीटीओ के लिए, ये नीचे 4x4 चेंज करने के लिए हो गया दोस्तों। और ट्रैक्टर की जो फुट रेस्ट दे रखी है, यहाँ पर क्लच से पैर उठा के आप ऊपर रख सकते हैं। और उसके बाद स्पेस की कोई कमी नहीं होने वाली, आपको स्पेस बहुत ही खुला दिया हुआ है इस ट्रैक्टर के अंदर दोस्तों।
1500 केजी की लिफ्ट कैपेसिटी के साथ बहुत ही अच्छा स्वराज का ट्रैक्टर है दोस्तों। साइडों में बैठने के लिए एक व्यक्ति के लिए अच्छी जगह दी गई है इस ट्रैक्टर के ऊपर। तो दोस्तों आपको ये एक छोटा सा हमारा मकसद था आपको ट्रैक्टर के 4x4 ट्रैक्टर को दिखाने के बारे में, और इस प्राइस का, इस ट्रैक्टर का जो प्राइस है उसका अंदाज़ा आपको दिया हमने। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करना दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना, और आप शेयर भी कर सकते हैं। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम। जानकारी ले सकते हैं ऐसे ट्रैक्टर के विषय में, बस ये कर दो बंद। और कर दो। आप जल्द से जल्द